मध्य प्रदेश में 22 बच्चों की मौत ने पूरे देश को हिला के रख दिया है और सबसे शॉकिंग बात तो यह है कि इन बच्चों की मौत किसी बड़ी बीमारी से नहीं बल्कि मिलावटी कफ सिरप पीने की वजह से हुई है। लेटेस्ट अपडेट में पता चला है कि जिस कंपनी ने यह कफ सिरप बनाया था श्रीसन फार्मा, उसके मालिक मिस्टर जी रंगनाथन को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है। लेकिन असली हैरानी तब हुई जब एक रिपोर्टर ने एमपी के सीएम साहब से सवाल पूछा इस कांड को लेके। तब सीएम साहब का रिएक्शन देखने लायक था। अरे भाई ये हो गया नहीं भाई, कल की बात आप आज मत लाओ, उसको आज की बात करो ना।